परेशानी कर रही है। वही बात है मैंने चिकन जिंजर वाइट में नहीं बनाते वाइट में जिंजर में बनाते। मैंने तो कोई नहीं खाया वाइट पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं खाया वाइट चलते जेंट्स बुढ़ा हो गया मलाई बड़ी है मलाई बूटी उतार ना रोटियाँ अब स्पेशल चिकन जंजर रेडी। बोल खड़ा ना प्यारी उर्दू है बोल खड़ा ना ये स्पेशल है इसमें ये हमारा प्यारा रोटी लगवाया रोटी भी लगवा यहीं पे ना पड़ा रहा है ये 4 रोटी भाई 4 रोटी अच्छा।